बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची बड़ सूचना नुआ अपडेट आसूची राज्य को पश्चिम झड़ 17 बेलू राज्यर किछि जिले में प्रबल वर्षार संभावना एपटे आसंता 3 दिन कलबल करिब घन कुहुड़ी किछि दिनर विरति पर पुणी भय बढ़ाउछि शीत आहरी थराइब हाड़भंगा शीतरे थरिब सारा ओडिशा वृद्ध और शिशु सावधान काली पुणी बढ़ शीत। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आप देखुंत नरसिम्हा क्रिएशंस नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जाना ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक वीडियोटी को शेयर करनी जदि आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज आसूची पश्चिम झड़ आसंता 17 तारिख बेलू राज्यर किछि जिले में प्रबल वर्षार संभावना नहीं सतर्क सूचना जारी सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक और ढेंकानाल जिले में गोटे दुईटी स्थान में हल्कू मध्यम धरणर वर्षा होगा बेले किछि जिले में प्रबल वर्षा हो पारे एने आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सतर्क सूचना जारी कर तेबे हाड़भंगा जाड़ पर एवं कलबल करुच्ची कुहुड़ी तेबे आसंता काली पुणी राज्य में जारी रहिब असह्य जाड़ आज सकालू सकालू राज्यर विभिन्न सहर समेत भुवनेश्वर और कटक रे घन कुहुड़ी देखा जाइथिला वायुमंडल में आर्द्रता वृद्धि जोगु घन कुहुड़ी हेउछि आज राति आसंता काली सकाळ समय मध्य घन कुहुड़ी संभावना थिबारु 9 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग तेबे खोर्धा कटक अनुगोल पुरी समेत आदि 9 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र एपटे कलबल करुच्ची कुहुड़ी 3 दिन पर येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग सबु जिलापाल एवं एसपी को सतर्क कले एसआरसी राज्य में जारी रहिब ठंडा आगु को आहरी बढ़ तेबे राज्य में फुलबाणी जी उदयगिरी सर्वनिम्न तापमात्रा 5.2 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर मध्य भारत में सक्रिय गुरुचाप बलय बर्तमान पूर्वमा होई ओडिशा आकाश रही तेणु जलीय बाष्पूर्ण उष्म सामुद्रिक वायुर प्रभाव शीत कम अनुभूत होते सुधा आसंता काली पुणी तापमात्रा कमिब शीत बढ़